जंगल की सबसे खतरनाक आवाजें जो आपकी जान भी ले सकती है। अगर सुनाई दे तो तुरंत भाग जाना। नंबर 1, अगर आप किसी घने जंगल में पिकनिक के लिए गए हुए हो और तभी आपको यह आवाज सुनाई दे तो जितना जल्दी हो सके अपने आप को दूर ले जाओ, नहीं तो ये आवाज आप आखिरी बार सुनोगे, क्योंकि यह एक ग्रीन एनाकोंडा की आवाज थी जो कि अपने शरीर को छोटे तालाबों में छिपाकर बैठे होते हैं। नंबर 2, अगर आपको किसी घने जंगल में तालाब के पास ये आवाज सुनाई दे तो तुरंत दूर हो जाना, क्योंकि ये आवाज पॉइजन डार्ट फ्रॉग मेंढक की है और अगर ईयर दिखाई दे तो उसको छूने की गलती मत करना, वरना ये आपकी आखिरी गलती होगी, क्योंकि ये मेंढक एक बार में 10 लोगों को मौत के घाट उतार सकता है। और ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे साथ जुड़ जाइए।